बच्चे की हिचकी बहुत ही कॉमन है। ये नुकसान तो नहीं देती, लेकिन अगर आप उसे बंद करना चाहती हैं, तो बेबी को अपने काँधे पे सीधा रखें, हिचकी बंद हो जाएँगी। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, फीडिंग के बीच में आप शॉर्ट ब्रेक लें, इससे हिचकी नहीं आती। इसे आप ऐसा समझिए कि आपने बहुत ज़्यादा खाना खा लिया है और आपको हिचकी लगती है। शॉर्ट ब्रेक लेने से हिचकी नहीं आती।